अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ अल्लाह के फजल व करम से आप खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, मैं हूँ सज्जाद और आप देख रहे हैं सज्जाद सफदर का फॉल्ट ट्रेड। व्यूवर्स, आज एक ही वीडियो में हम सोलर गीज़र का इलेक्ट्रिक एलिमेंट को चेंज करेंगे। पहले वाला जो है उसका भी चेक करेंगे कि उसको क्या इशू है। अगर वो रिपेयर के काबिल है तो हम उसको रिपेयरिंग भी करेंगे। तो व्यूवर्स, मेरा जो चैनल है टेक के रिलेटेड है, इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं शेयर करता रहता हूँ। डेली रूटीन के मुताबिक जो भी काम होता है उसकी वीडियो मैं आप दोस्तों तक पहुँचाता हूँ। तो व्यूवर्स, अगर आप टेक्निकल काम के शौकीन हैं या आप चाहते हैं कि हम अपने घर के काम खुद करें तो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी नई वीडियो आप तक आसानी से पहुँच सके। चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं।